दिस इज मी आर एस पांडे फ्रॉम जेड इस्टानिया कॉलेज सिवान. गुड मॉर्निंग टू द स्टूडेंट्स, माय डियर स्टूडेंट्स, डियर स्टूडेंट्स. हेयर आई एम जस्ट फ्रेमिंग अ वीडियो इन द लॉकडाउन डाउन सिचुएशंस ऑन डिफरेंट ग्रामेटिकल टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजीज. I have been in several videos. I have talked about different grammatical items. Today, the present lesson I am going to teach is the verb. Actually, students, you know that I have written the definition of the verb here. The verb is a word which tells us about an action or some state of being. Verb का मतलब ये होता है जो किसी क्रिया को करता है या किसी दशा के बारे में बताता है उसे हम verb कहते हैं. For example, my teacher is teaching me English. My teacher is a subject. The teacher is doing something. That is what the teacher is doing. The teacher is teaching. Whom he is teaching? Me and what? English. Now the second example is, he does not teach me English. Me is the object and English is also the object. Me is indirect object or English direct object. देखिए यहाँ पर me जो है indirect object है और English जो है direct object है. जो person से related होता है उसे हम indirect object कहते हैं, and which is directly related with some object is known as direct object. जो thing से related होता है उसको हम direct object कहते हैं. Here, kinds of the verb. The verb is mainly of two types or kinds. The verb is mainly of two types or kinds. The verb is of mainly two types or kinds. Verb दो प्रकार के होते हैं मुख्यतः. इसमें मैंने लिखा है transitive verb और intransitive verb. Transitive verb को हम सकर्मक क्रिया कहते हैं और intransitive verb को हम अकर्मक क्रिया कहते हैं. Now, I have written the definition of the transitive verb. The transitive verb is that which takes an object to complete its production. Transitive verb में हमेशा एक या दो object लगता है जो उसके अर्थ को बताने का कोशिश करता है, बताता है. For example, he loves everybody. He is the subject, loves is the verb, and everybody is the object. Object means the object is a word which receives an action. इसको हम रिसीवर कहते हैं. रिसीवर ऑफ एन एक्शन, द रिसीवर ऑफ एन एक्शन इज कॉल्ड द ऑब्जेक्ट. दिस वन इज द ऑब्जेक्ट. दे डिड नॉट रिसीव माय कॉल्स. दे इज द सब्जेक्ट, डिड नॉट इज द वर्ब, एंड रिसीव इज अनदर वर्ब, दैट इज अ फाइनाइट वर्ब, एंड कॉल माय कॉल्स इज द ऑब्जेक्ट. सो द माय कॉल्स इज एन ऑब्जेक्ट बिकॉज इट इज द रिसीवर ऑफ एन एक्शन. नाउ कम टू द इंट्रांजिटिव वर्ब. The intransitive verb is that which does not take an object to complete its production. Intransitive verb में कोई किसी भी प्रकार का कोई object नहीं लगता है, उसका अर्थ वैसे ही पूरा हो जाता है. For example, देखिए, the sun has just set in the west. The sun is the subject, has just set is the verb, and in the west is the prepositional phrase. अगर किसी verb के बाद कोई प्रीपोजिशनल फ्रेज आता है या कोई कॉम्प्लीमेंट आता है डायरेक्ट, या किसी प्रकार का कंजंक्शनल फ्रेज आ जाता है, या किसी प्रकार का अदर फ्रेज आ जाता है, उसे जो उसका अर्थ पूरा होता है उसको हम इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं. नाउ द ट्रेन स्टॉप्ड सडनली इन द मिडवे. द ट्रेन इज द सब्जेक्ट, स्टॉप्ड इज द वर्ब, सडनली इज द एडवर्ब, एंड इट इज ऑल्सो अदर वर्ड्स. So this one is not the receiver of an action, but the sense is already being completed by adding suddenly in the midway. Then now come to the another verb, that is factitive verb. आप factitive verbs के बारे में नहीं जानते होंगे, लेकिन मैं factitive verbs के बारे में एक additional बात आपको मैं बता देना चाहूँगा. यहाँ पर देखिए मैंने लिखा है, if the sense is not clear after using object, then the complement which is used after the object is known as the factitive verb. मैं आपको समझा दे रहा हूं. जब
आप देखते हैं किसी भर्ब के ऐड करने के बाद जब उसका ऑब्जेक्ट के ऐड करने के बाद जब उसका सेंस क्लियर नहीं होता है तो हम एक दूसरे प्रकार के ऑब्जेक्ट को लगाते हैं या अदर्स को लगाते हैं जिससे उसका सेंस क्लियर हो पाता है, कंप्लीट होता है, उसको हम फैक्टिटी वर्ब्स कहते हैं। यहाँ देखिए फॉर एग्जांपल में द लॉस फिल्ड अस विथ ग्रीप, द लॉस फिल्ड अस, अगर हम ऐसा लिखें ये ऑब्जेक्ट है लेकिन विथ ग्रीप जो है एडिशनल मीनिंग को कंप्लीट करने का साधन बनता है, इसलिए यही विथ ग्रीप जो है वो आपका फैक्टिटिव वर्ब है। यहाँ देखिए सॉरी ये आपका फैक्टिटिव वर्ब है और विथ अस विथ ग्रीप जो है यहाँ पर ये अस के बाद जो कंप्लीट करने का साधन बनता है उसी को हम क्या कहते हैं फैक्टिटिव वर्ब, ये फैक्टिटिव वर्ब है फील्ड। नाउ ही सेट द क्रिमिनल्स फ्री, सेट जो है फैक्टिटिव वर्ब है और द क्रिमिनल्स ऑब्जेक्ट है परंतु इसका अर्थ पूरा नहीं हो पाता है, इसे एक एडिशनल वर्ड को जोड़ा गया है, फ्री को जोड़ा गया है, इसलिए हमारा इसका अर्थ पूरा होता है, इसको हम क्या कहते हैं ये आपका ये फैक्टिटिव वर्ब। नाउ स्टूडेंट्स नाउ कम टू द नेक्स्ट पॉइंट, देयर आर आल्सो टू फॉर्म्स ऑफ द वर्ब्स, यू हैव स्टडीड इन योर ग्रामर अबाउट टू फॉर्म्स ऑफ द वर्ब्स मेनली रेगुलर एंड इरेगुलर वर्ब्स, व्हेन देयर इज एन एडिशनल ईडी इज एडेड विथ द वर्ब इज नोन एज द रेगुलर वर्ब, जब वर्ब में हम ईडी फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं तो वह रेगुलर वर्ब बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल स्टॉप स्टॉप्ड स्टॉप्ड, तो स्टॉप्ड रेगुलर हुआ, स्टॉप्ड स्टॉप्ड, यहां पर दोनों फॉर्म्स के बराबर हो जा रहे हैं। उसी तरह से आपको मैं बता दूं कि ऑदर भी है ड्रॉप ड्रॉप्ड ड्रॉप्ड, प्रिच्ड प्रिच प्रिच्ड प्रिच्ड, ये ईडी फॉर्म का जो हम यूज कर रहे हैं उसे रेगुलर फॉर्म बनता है। नाउ कम टू दी इरेगुलर वर्ब, दी इरेगुलर वर्ब इज दैट हुज ऑल दी फॉर्म्स आर ईदर सिमिलर और क्वाइट कॉन्ट्रारी टू ईच अदर, इरेगुलर वर्ब्स में या तो दोनों फॉर्म्स अलग अलग होते हैं या तीनों फॉर्म्स बराबर होते हैं या अलग होते हैं। फॉर एग्जाम्पल बेट बेट बेट, प्रीच सॉरी टीच टॉट टॉट, कंप्रोमाइज कंप्रोमाइज कंप्रोमाइज, ये भी इरेगुलर वर्ब में चलाएगा, स्पीक स्पोक स्पोकेन, इसके फॉर्म जो होते हैं वो बदल रहे हैं, बिड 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 और बिड बेट बिडेन, ये भी होता है, इसके फॉर्म्स बदल रहे हैं, इसको हम क्या कहते हैं इरेगुलर वर्ब्स। नाउ डियर स्टूडेंट्स आपने देखा होगा वर्ब के कंजुगेशन के दृष्टिकोण से वर्ब के फाइव फॉर्म्स होते हैं, देयर इज जैसे v1 v2 v3 v4 एंड v5। v1 फॉर एग्जांपल टीच टॉट टॉट, टीचिंग टीचेस, वर्ब का पहला रूप, और वर्ब का पांचवा रूप जो होता है एक दोनों सिंपल प्रेजेंट में आते हैं, एक प्लुरल होता है और एक सिंगुलर होता है। वर्ब में SES को जोड़ देने से IES को जोड़ देने से ये सिंगुलर फॉर्म बन जाता है और उसमें इसको माइनस कर देते हैं तो प्लुरल हो जाता है। जैसे आप प्रिच लिखते हैं तो प्रिच का प्रिचेज होता है फिफ्थ फॉर्म, लेकिन प्रिचेस में से ES को हटा देते हैं तो प्रिच बन जाता है, ये प्लुरल होता है। वर्ब हमेशा मेनली वो प्लुरल फॉर्म में रहता है और वर्ब पांचवे रूप में हमेशा सिंगुलर रहता है। उसी तरह से आप देखेंगे कि वर्ब का जो दूसरा और तीसरा रूप होता है उसको पास्ट कहते हैं और उसको तीसरे को पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं और ING जिसमें हम लगाते हैं उसको प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स आपने इन तमाम चीज़ों को बखूबी से समझा होगा। I will tell you later on different topics in the next session, that is in the next video. So thanks a lot. Please remember me at the time of lockdown situations. Okay, thanks.